एक परिंदा अपने घोंसले में बस्कट लाता है जहाँ एक पति और एक इंडा है। वो दोनों आज बहुत खुश थे क्योंकि जल्द ही बच्चा पैदा होगा, लेकिन उनकी खुशी अचानक खौफ में बदल जाती है क्योंकि उनके पीछे एक खतरा था जिसने उन्हें मारा। फिर उसे एक ऊंची आवाज सुनाई देती है। फिर तलाश करने के लिए घोंसला है, वहाँ वो खाली नजर आता है, लेकिन फिर वो कुछ टूटे हुए परों को देखता है। ख्याल किया जाता है कि हमला हुआ है और फिर घोंसले में एक पता हिलने लगता है। फिर जब वो इसकी तरफ मुतवज्जा होता है, वो एक इंडा है देखता है जो एक और एक है। प्यारा बच्चा बाहर आता है जिसका नाम रिचर्ड है और उसने अपनी माँ की तरफ आंख खोली। रिचर्ड भी बहुत प्यारा है तो वो उसे अपने घोंसले में ले आता है। उसके घोंसले में एक और बच्चा था, उसका नाम मेक्स था। मेक्स अपने नए भाई को देखकर बहुत खुश है और फिर अपने दोनों बैटों को साथ ले गए जहां मेक्स तेजी से मछलियां पकड़ता है। लेकिन जब रिचर्ड पानी में घूंट देता है, इसका मन धोता है, घास आ रही